हेलो फ्रेंड्स, घरेलू ज्ञान विद कविता के साथ आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि एक ऐसा काढ़ा जिससे आपकी सर्दी, जुकाम, कफ, गले की खरांश, पेट दर्द, सर दर्द जैसी तकलीफ़ों को बाय बाय कर दोगे। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा गिलास पानी का और एक इलायची, 3 पत्ते तुलसी के, 3 पत्ते पुदीने के, थोड़ा सा अदरक, तेज पत्ता, कड़वी सौंफ, अजवाइन, गुड़ स्वाद के अनुसार। तो हम सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और उसके ऊपर एक बर्तन रख देंगे और बर्तन में 1 गिलास पानी डाल देंगे और पानी को बॉयल होने का इंतज़ार करेंगे। ये हमारा पानी बॉयल हो चुका है। अब सबसे पहले हम इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे और फिर इसमें थोड़ी सी सौंफ डाल देंगे। अब थोड़ी सी अजवाइन ऐड कर देंगे और एक पिसी हुई इलायची डाल देंगे और मेरे पास सूखी तुलसी के पत्ते हैं, ये डाल देंगे और पुदीने के पत्ते भी डाल देंगे और कड़वी सौंफ भी डाल देंगे और एक पत्ता डाल देंगे और ये हमारा बॉयल हो रहा है। अब इसको हम कवर कर देंगे। इसको हमने तब तक बॉयल करना है जब तक हमारा ये आधा ना हो जाए। 1 गिलास हमने पानी का डाला है, तब तक आधा गिलास ना रह जाए, तब तक हम इसको बॉयल करेंगे। अब हम देखते हैं कि काढ़ा कितना रह गया है। अब ये हमारा काढ़ा बनके रेडी हो चुका है। अब इसमें हम गुड़ ऐड कर देंगे। अब ये गुड़ पिघल चुका है। अब हम इसे एक कप में निकाल लेंगे। ये हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं और कमेंट्स भी कर सकते हैं। धन्यवाद।